आप देखो मैं कैसे पापा को उल्लू बनाता हूँ। यहाँ तो कोई भी नहीं है, चुपके से पैसे को चुरा लेता हूँ। अब डालो पैसे। पापा मम्मी का पैसे चुरा रही है, मुझे तो पता ही नहीं था। चलो मेरा काम तो हो गया। अरे मेरे पेन का तो जेब ही नहीं है, फिर पैसे कहाँ गए? चलो काल्टी मार लेता हूँ। दिन भर टीवी देखते हैं और मुझे काम करना पड़ता है। देखो मत, चुपचाप काम करो। अरे पापा के पैसे गिर गए, चुपके से उठा लेता हूँ। पहले देख लेता हूँ असली है या नकली। असली है। मुझे ये कपड़े नहीं धोने। क्या हुआ? ये 100 रुपए रखो और कपड़ा दो। हाँ बेटा ठीक है, तुम यहाँ पर बैठो, मैं सभी कपड़े धो कर देता हूँ। चलो आज तो 100 रुपए मिल गए। पापा बहुत देर से वॉशिंग मशीन को खोलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन खुल ही नहीं पा रहा है। लगता है मुझे ही कुछ करना पड़ेगा। चलो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। ये लो खुल गया। अरे मैं तो इसे तोड़ने वाला था।